दोस्तों मैं आज दिखा रहा हूँ आपको हेलबॉय जो 177 कैलिबर है और ये M4 का रेप्लिका है और बहुत ही खूबसूरत है। 18 शॉट का मैगज़ीन है और ये CO2 पावर से चलता है, CO2 गैस से, और इस पर पिलेट नहीं BB यूज़ होता है। बहुत ही खूबसूरत है और एडजस्टेबल स्टॉक है, आपके अपने हिसाब से आप मिला सकते हो। मेरा एक जानने वाला ने ले आया था, बहुत ही खूबसूरत है। और इसमें एक सेफ्टी मोड है, एक मीडियम जो सिंगल शॉट, एक ऑटो। सो बहुत खूबसूरत है, आप लोग ख़रीद सकते हैं। ओपन साइड है, बहुत ही खूबसूरत है, लीगल है।